माशाल्लाह दोस्तों पहले नंबर पे आप ये कक्के गुलाबी में, तो ये दूसरे नंबर पे आ रहा है। माशाल्लाह दोस्तों ये नंबर 3 पे आ रहा है। माशाल्लाह चौथे नंबर पे ये लाखे क्वालिटी में आ रहा है दोस्तों। माशाल्लाह ये 5वें नंबर पे आ रहा है, प्योर लाखे में आ रहा है। तो माशाल्लाह दोस्तों 7वें नंबर पे मुकम्मल डी शेप का ये सब दोस्त खरीद से होंगे। दोस्तों आज हमारे पास माशाल्लाह नया माल आ चुका है और क्वालिटी वाइज मुंदरे हैं। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है, आपको 1 बाई 1 इंशाल्लाह सारे मुंदरे चेक कराने हैं। तो जो दोस्त यहाँ पे मौके पे आना चाहते हैं, पहले आपको लोकेशन मैं बताता चलूँ। हमारी लोकेशन डेरा गाजी खान बकरा मंडी से चंद कदम आगे है। ये सामने लिंक रोड पर है। ये इससे तकरीबन 1-1.5 किलोमीटर आगे मंडी लगती है डेरा गाजी खान की, जो कल लगनी है बुध वाले दिन। आज 11 दिसंबर है और 11 दिसंबर की ये फ्रेश वीडियो है और क्वालिटी वाइज मुंदरे आपको इंशाल्लाह 1 बाई 1 चेक कराऊंगा और इनके रेट भी बताऊंगा। अगर आपने शौक करना है और शौकिया क्वालिटी के मुंदरे लेने हैं तो आप इंशाल्लाह हमसे कार्गो भी मंगवा सकते हैं और हमारे फार्म का विजिट भी कर सकते हैं। तो जो दोस्त कहते हैं इस्माइल भाई हमने साल मेहनत करनी है, हमें वो रिजल्ट नहीं मिलता जो हम चाहते हैं कि हमें रिजल्ट मिले, तो इंशाल्लाह आज आपको वो मुंदरे दिखाऊंगा जिस पे आप दोस्तों ने मेहनत करनी है, तो इंशाल्लाह आपकी मेहनत ज़ाया नहीं जाएगी। माशाल्लाह दोस्तों पहले नंबर पे आप ये कक्के गुलाबी में और मुकम्मल जिसे कहते हैं तोता शेप, ये मुंदरा चेक कर लें। तकरीबन इस टाइम इसकी एज 5 महीने है और जिस भाई को चाहिए ये फाइनल 85,000 का मिल जाएगा। और फुल एक्टिव और मुकम्मल जिसने माँ का दूध पिया हो, कमर भी आप इसकी चेक कर सकते हैं, फुल पला हुआ माशाल्लाह मुंदरा है। दूसरी साइड से भी आपको चेक करा दूँ, ये आप चेक कर सकते हैं। माशाल्लाह खूबसूरती इसकी देख लें। 1 बाई 1 इंशाल्लाह आपको सारे जानवर चेक कराने हैं, वीडियो का साथ देना, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। माशाल्लाह दोस्तों ये दूसरे नंबर पे आ रहा है, ये भी 5 महीने का है। क्वालिटी आप इसकी चेक कर लें, मुकम्मल डी शेप में, प्योर कक्के गुलाबी में। खूबसूरती आप इसकी चेक कर लें, आपको करीब से मैं इसका चेहरा दिखा दूं। आप इसकी पलाई चेक कर लें, माशाल्लाह फुल पला हुआ जानवर है। कमर पे आपको नज़र आ रहा होगा। माशाल्लाह जो भी जानवर है वो माशाल्लाह सारे पले हुए, नुक्स ऐब से पाक और ख़ूबसूरती वाइज नस्ल वाइज माशाल्लाह बेहतरीन है। तो जिस भाई को भी चाहिए ये भी फाइनल 85,000 का मिल जाएगा। माशाल्लाह दोस्तों ये नंबर 3 पे आ रहा है। बच्चे की आप क्वालिटी चेक कर लें, अच्छी टांग का और प्योर कक्के गुलाबी में। दूसरी साइड से भी आपको चेक करा दूं। अगर इस तरह का शौक़ करना है तो इंशाल्लाह आप हमारे फार्म का विज़िट करें, आपको बिल्कुल इसी तरह के शौकिया क्वालिटी के पीस मिलेंगे। खूबसूरती और नकोड़ा और लंबाई, बाकी पलाई भी आप चेक कर लें। माशाल्लाह कमर पे हाथ डालें ज़रा, ये आप चेक करें। माशाल्लाह फुल पला हुआ जानवर है। तो इसकी डिमांड तो वैसे 85,000 कर रहे हैं, ये फाइनल आपको 75,000 का मिल जाएगा। अच्छा, मंडी में और फार्म में लेने के क्या फ़ायदे होते हैं ये ज़रा मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आप हमारे फार्म से लेते हैं ना कोई भी जानवर, उसमें कोई भी अगर नुक्स ऐब होता है तो उसमें हमारी गारंटी होगी, वो काबिल वापसी भी होगा। अगर आप मंडी से लेते हैं, जानवरों में 100 नुक्स ऐब होते हैं, तो मंडी का सौदा अगर हम भी जाके ले लेते हैं ना मंडी में, तो हमें भी वो रिटर्न नहीं करते। कोई मसला होता है, कोई नुक्स होता है, तो वो बाद औक़ात ऐसे नुक्स होते हैं जानवरों में जो देखने से भी नहीं पता चलते। जब आप ले के जाते हैं तो बाद में जाके आपको पता चलते हैं, या 2 घंटे बाद या 4 घंटों बाद। तो उस वजह से अगर आपने तसल्ली की चीज़ लेनी है तो आप कोशिश करें जहाँ पे आपका एतबार बना हुआ है, आप अपने फार्म वालों से, जहाँ से आपको अच्छी चीज़ मिल रही है, आप वहाँ फार्म से लें। बाकी इंशाल्लाह 1 बाई 1 और भी जानवर चेक कराने हैं, वीडियो का साथ दें। माशाल्लाह दोस्तों चौथे नंबर पे लाखे क्वालिटी में, तकरीबन 5 महीने इसकी एज है। खूबसूरती, लेंथ और लंबाई आप दोस्तों के सामने है। माशाल्लाह डबल जोड़ का बच्चा है और फुल पला हुआ जानवर है। आपको करीब से भी चेक करा देता हूँ। तो ये फाइनल आपको 85,000 का ये भी मिल जाएगा। अगर आपने लाट इकट्ठे उठानी है तो 1 बाई 1 आप जानवर देखते रहें, इंशाल्लाह लाट में आपको मज़ीद डिस्काउंट कर दूंगा। जानवर की पलाई आप चेक कर लें, माशाल्लाह फुल पला हुआ जानवर है। और दूसरी साइड से भी आपको चेक करा दूं, हल्के से आंखों पे निशान है, बाकी लाखे में है। दोस्तों माशाल्लाह ये 5वें नंबर पे आ रहा है और एक निशान में है। बच्चा नरम जल्द का है और इस पे आपने जितना वज़न डालना है इंशाल्लाह ये बच्चा वज़न उठाएगा। तो इस तरह लग रहा है जिस तरह 5 महीने का है, लेकिन उम्र में ये कम है। इसकी मैं आपको एक निशानी बताता हूँ, ये आप ना इसके कपूरे ज़रा चेक कर लें, छोटे से कपूरे, तो ये निशानी होती है। बाकी आप इसकी हेल्थ चेक कर लें, इसकी लंबाई देख लें, हाइट देख लें। अभी ये बच्चा ही है तो माशाल्लाह इसने इस उम्र में इतनी एज और इतनी हेल्थ बना ली है। तो इंशाल्लाह जैसे जैसे ये उम्र के साथ बड़ा होता जाएगा तो इस पे आपने जितना वज़न डालना है इंशाल्लाह ये वज़न उठाएगा। ये वो क्वालिटी है माशाल्लाह। एक निशान में आ रहा है,
दूसरी साइड से बिल्कुल कक्का है। तो इसकी डिमांड 90,000 कर रहे हैं, तो मज़ीद कमी पेशी इंशाल्लाह थोड़ी बहुत ही कॉल पे हो जाएगी इसकी। बाकी दूसरे भी आपको चेक कराता हूँ, वीडियो के साथ दें। छठे नंबर पे ये लाखे क्वालिटी का बच्चा आप चेक कर लें, इसके बराबर के निशान है और ये तकरीबन इस टाइम 3.5 से 4 महीने इसकी एज है। खूबसूरती और क्वालिटी आप दोस्तों के सामने है माशाल्लाह से। करीब से आपको इसका चेहरा चेक करा दूं और दूसरी साइड से भी आप देख लें माशाल्लाह, बराबर के मुकम्मल प्योर लाखे में आ रहा है। तो जिस भाई को भी चाहिए ये फाइनल आपको 65,000 का मिल जाएगा माशाल्लाह। दोस्तों 7वें नंबर पे आप ये क्वालिटी वाइज बच्चा चेक कर लें, खूबसूरत क्वालिटी का माशाल्लाह, मुकम्मल डी शेप में। 3 महीने इस टाइम इसकी एज है और फुल पला हुआ, पलाई आप इसकी चेक कर सकते हैं माशाल्लाह, फुल पला हुआ जानवर है। कमर पे भी आपको नज़र आ रहा होगा और ये फाइनल आपको 70,000 में मिल जाएगा माशाल्लाह। दोस्तों ये लास्ट पे 8वें नंबर वाला कक्के गुलाबी में ये आ रहा है माशाल्लाह, इसकी क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं। 3 महीने इसकी एज है और ख़ूबसूरती आप दोस्तों के सामने है माशाल्लाह और फुल पला हुआ डी शेप में आ रहा है। दूसरी साइड से भी आप चेक कर सकते हैं, कमर पे भी आप देख लें माशाल्लाह, फुल पला हुआ जानवर है। तो जिस भाई को भी चाहिए ये फाइनल आपको 70,000 का मिल जाएगा। कि कोशिश करें आप मौके पे आएँ, जानवर देखें। बाकी इंशाल्लाह हमारे फार्म पे जो भी जानवर आप मौके पे आके देखेंगे या ऑनलाइन मंगवाएंगे तो मुकम्मल तसल्ली के साथ आप मंगवा सकते हैं। इनमें कोई नुक्स ऐब होगा वो हमारा होगा। अगर आप मंडी में लेते हैं तो वहाँ पे कोई नुक्स ऐब होता है, हालांकि हम भी मंडी से लेते हैं तो वहाँ से अगर हमें कोई नुक्स ऐब वाला जानवर कोई दे भी देता है तो वो रिटर्न नहीं करते हैं। तो यहाँ से इंशाल्लाह आप तसल्ली करके जो भी जानवर लेंगे उनमें कोई नुक्स ऐब नहीं होगा। खाते पीते चलते फिरते और फुल एक्टिव जानवर आपको मिलेंगे, शौकिया पीस होंगे। बाकी अगर कोई दोस्त कम प्राइस वाले चाहते हैं कि हमें कम प्राइस में जानवर दे दें तो कम प्राइस वाले हमारे पास फार्म पे तो नहीं होते, लेकिन हम मंडी में उनका लेन देन करते हैं। तो जिस भाई को भी कम प्राइस वाले चाहिए तो आप कम प्राइस में भी इंशाल्लाह आपको लेके दे सकते हैं। अगर आपने पूरी लाट लेनी है, जिस तरह कारोबार वाले दोस्त होते हैं जो कहते हैं कि हमने थोड़ा सा बिज़नेस करना है और हमें कम प्राइस वाले जानवर ले दें, तो इंशाल्लाह वो भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन हमारे फार्म पे जो आते हैं हम कोशिश करते हैं इलाके से, मंडियों से अच्छे जानवर लेके आते हैं ताकि आप दोस्तों ने जिसने 1 या 2 जानवर शौकिया पीस रखना हो तो उसको वो रिज़ल्ट भी मिलना चाहिए, क्योंकि साल मेहनत करनी है और कुर्बानी तक उसने तैयार करना है या शौक़ के लिए रखना है। तो उसके लिए हम कोशिश करते हैं अच्छे जानवर लेके आते हैं। तो इसमें ये आज आपको 8 जानवर चेक कराए हैं। जो भी भाई शौकीन है, जिसको 1 जानवर चाहिए, 2 चाहिए, इंशाल्लाह वो भी मिल जाएंगे। अगर जो भाई इकट्ठे पूरी लाट उठाना चाहता है पूरी लाट भी मिल जाएगी। तो जो इकट्ठे लाट उठाएगा इंशाल्लाह उसके साथ मज़ीद प्यार मोहब्बत भी हो जाएगा। नंबर स्क्रीन पे चल रहा है और आप अगर मुझसे रब्ता करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और यकूब भाई भी हमारे साथ होते हैं, तो यकूब भाई का नंबर है 0347 30 14 653। ये यकूब भाई का नंबर है। आप यकूब भाई से भी मंगवा सकते हैं, इससे रब्ता कर सकते हैं, जानवर लाइव भी देख सकते हैं, वीडियो कॉल पे भी देख सकते हैं माशाल्लाह। इस टाइम हमारे पास जंतर है, जंतर काफ़ी ज़्यादा है, तो जंतर इनके लिए माशाल्लाह बेहतरीन खुराक है। लेकिन उसके बावजूद भी हम इनको थोड़ा सा वॉक करवाते हैं, ये थोड़े से जानवर खुश हो जाते हैं। आप देख लें माशाल्लाह किस तरह फुल एक्टिव है और सारे अच्छे खाते पीते जानवर है माशाल्लाह, कोई इनमें नुक्स ऐब वाला नहीं है। ये सिंगल सा रोड है दोस्तों, इससे आगे थोड़ा सा आगे जाएंगे इस साइड पे, यहाँ पे देरा गाजी खान की मंडी लगती है जो कि हफ्ते में 2 बार लगती है, बुध वाले दिन और हफ्ते वाले दिन। आप मंडी में हैं, मंडी के जानवर देखें, मंडी का रेट देखें, वहाँ से आके फिर आपने हमारे फार्म पे आना है और ये क्वालिटी आपने देखनी है। तो आप इतने दूर से लोग आते हैं मंडियों में तो उनको ये चीज़, ये क्वालिटी नहीं मिलती जो हमारे पास है। हम तो हर मंडी में भी जाते हैं और इलाके में भी जाते हैं, शौकिया पीस लेके आते हैं ताकि आप दोस्तों को यहाँ से जो फार्म पे आते हैं और जो ऑनलाइन मंगवाते हैं हमारे कस्टमर, माशाल्लाह उनको पता है, जिन्होंने साल मेहनत की होती है, साल के बाद जब उनको रिज़ल्ट मिलता है तो वो कहते हैं यार वाकई हमें ये चीज़ मिली है और हमें इसका फ़ायदा भी हुआ है और हमें रिज़ल्ट मिला है। बाकी जो नए हजरात होते हैं जिनको इनकी क्वालिटी की समझ नहीं होती तो वो थोड़े से सस्ते देखते हैं, सस्ते भी मिल जाते हैं, लेकिन उनमें फिर वो चीज़ और वो क्वालिटी और वो रिज़ल्ट नहीं आता जो अच्छी क्वालिटी का आपको रिज़ल्ट मिलता है। इनकी प्राइस इसी वजह से ज़्यादा होती है कि ये शौकिया पीस होते हैं। शौकिया पीस का मतलब ये है कि इसने रिज़ल्ट आपको अच्छा देना होता है। बाकी आप चरते भी देख लें माशाल्लाह, हालांकि इन्होंने जंतर भी फुल खाया हुआ है मज़े से, पेट भर के, लेकिन बाहर जब इनको निकालेंगे ना तो ये खुश हो जाते हैं और बाहर अपनी मर्ज़ी से चरते हैं। तो जो भी शौकीन भाई हैं उनको मेरा यही मशवरा होगा,
आप जानवरों को अगर आपके पास खुला मैदान है तो आप वहाँ पे इनको वाक ज़रूर करें ताकि ये खुश हो जाएं जानवर।